हेलो हाय नमस्कार वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मो भिडटा हूँ शुआटी उपर तो ताको मु किछि दिन तले पाई तो तापर भिडटा आसतु देखा देखु आपको 2 दिन तले पाई जो से गछ तले पड़ी ता डेणार से माड़ हो बोधे खंडिया सेपट डेणाटार तो ताको मु धरिकी आसिली तापर तार मेडिसिन लगे देचु एबे टिके ठीक ही आसलानी तो देखौनी এইপଟ ଏଟାରେ ମାଡ଼ ହେଇଛି ଏଇଟା ଏଇଟାରେ ଏଇଟାରେ ପୁରା ହେଇଛି ଘାତ ଏଟା ପୁରା ଚିରି ହେଇଗଲା ଭଳି ହେଇଥିଲା ତାପରେ ମେଡିସିନ ଲଗା ହେଇଛି ତାର ଏବେ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗିଲାଣି ସେ କେମିତି ଲୁଚୁଛି ଦେଖ ତାକୁ तापर आणिकी किसी खाया देलु 2 दिन है मु रखी आणिकी ता माँ आसिक से खोजुची ता छुआ को तो जल्दी भल हो गले ताको नहीं छाड़ीदबा से लुचुची केमती ताको गोटे खाली कौच मत गछ दरकार रही लुचे ताको मु तल को नहीं आसली चलुचे देख के एवं टे चलिए फास्ट दिन आनला बेले पूरा कष्ट होता दिन 2 दिन पूरा किसी नाला ए दौड़ूची खाली गछ देखिए क जाऊँ कड़े हाँ डेणाटा पर तले लगुला आज टी ठीक अच्छे मेडिसिन लगेला किसी खाई भी पारुनी निजे तो गोटे ड्रप मध्यम खाया को दौचु खुए दौचु या टी अना देखिए ते अनौनी खाली कामुड़ी रखी थंटा जो कामुड़ी कामुड़ी दौर खाली मो हाथ को आणला बेलू 2 थर कामुड़ी देता तार घर जी भी खोई दूसरी कामुड़ी दूसरी कह जाऊँ तो टे उड़ा शिखिले भल हो गले डेणाटा माड़ हो जोरे टिके उड़े देख बोले ताको नहीं छाड़देवी से ता माँ आसूची नवापाई नहीं जीव कुआड़े जाऊँ सी खाली से कौच मुझे गछ को पलैबी जी सियाड़े जाती नहीं आ पलि पशिला कुआड़े गार्डन भीतर पशिला जाके आपण मैंने ये डाकिदेवी भगवान को जल्दी के भल हो जाओ ता माँ पाखक फेरी जाओ आज ये जदि भल हो जाए देन जो छाड़ू तो तार गोटे वीडियो मुझे बनईदेवी प्लीज लाइक माय चैनल शेयर एंड सब्सक्राइब बाय बाय।